आज वर्कशॉप में एक मर्सिडीज GLC आई थी जिसमें मिसफायर की प्रॉब्लम आ रही थी। गाड़ी ड्राइव करते टाइम मिसफायर करती थी और ब्रेक लगाने पर कभी-कभी बंद भी हो जाती थी। सबसे इंटरेस्टिंग बात यह थी कि गाड़ी में कोई फॉल्ट कोड जनरेट ही नहीं हो रहा था। ये गाड़ी कंपनी से भी चेक होकर आई थी और वहां इसके स्पार्क प्लग्स भी रिप्लेस किए गए थे, लेकिन प्रॉब्लम फिर भी सॉल्व नहीं हुई। फिर हमारे टेक्नीशियन ने ECM के लाइव डेटा को डिटेल में एनालाइज किया और पता चला कि इसकी 2 इग्निशन कॉइल्स वीक हो चुकी थी। कभी-कभी ये कॉइल्स प्रॉपर्ली काम करना छोड़ देती थी, जिसकी वजह से इंजन में मिसफायर हो रहा था। हमने दोनों फॉल्टी इग्निशन कॉइल्स को रिप्लेस किया। उसके बाद प्रॉपर रोड टेस्ट किया और गाड़ी बिल्कुल स्मूथ हो गई। मिसफायर की प्रॉब्लम कंप्लीटली सॉल्व हो गई। इसीलिए सिर्फ फॉल्ट कोड्स पर डिपेंड करना काफी नहीं होता, सही डायग्नोसिस ही असली सॉल्यूशन होता है। वेलकम टू साई मोटोकॉर्प, प्लॉट नंबर 642, इंडस्ट्रियल एरिया, फेज 9, जहां हर गाड़ी का डायग्नोसिस डिटेल और परफेक्शन के साथ किया जाता है।